हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में काली खांसी का विस्तार में वर्णन करेंगे। आइए जानते हैं काली खांसी का लक्षण, उपचार, रोकथाम और इसके कारण, रोग कारक, सब कुछ आसान भाषा में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। काली खांसी को हुपिंग कफ कहते हैं और इसे पर्ट्यूसिस भी कहते हैं। जब व्यक्ति खांसता है, खांसने के बाद जब सांस लेता है तो उस टाइम हुप की आवाज़ आती है। सांस लेने के अंत में हुप की आवाज़ आती है, इसीलिए इसे हुपिंग कफ भी कहते हैं। और यह रोग बोर्डेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है, इसीलिए इसे पर्ट्यूसिस भी कहते हैं। इसकी खोज जूल्स बोर्डेट और ऑक्टेव गैंगो ने 1906 में की थी। किसी खोज? बोर्डेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया की। उन्होंने बताया था कि जो काली खांसी होती है यह संक्रामक रोग है। यह रोग बोर्डेला पर्ट्यूसिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। यह बैक्टीरिया खांसने और छींकने के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के शरीर में प्रवेश करता है। यानी कि संक्रमण जो है खांसना और छींकना है। खांसने और छींकने के माध्यम से जो मुख से कुछ बूंदें निकलती हैं, जल की बूंदें निकलती हैं, उसी में ये बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं और ये बैक्टीरिया उसी बूंदों में प्रेजेंट रहते हैं तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रवेश कर जाते हैं। अब हम इसके लक्षण की बात करेंगे तो 1-2 सप्ताह, स्टार्टिंग में 1-2 सप्ताह सर्दी होगी और हल्की खांसी और हल्का बुखार होगा। लेकिन उसके बाद 2 से 8 सप्ताह के बीच में तेज खांसी और तेज खांसी के साथ साथ उल्टी भी होगी और उल्टी के साथ साथ चेहरा लाल या नीला पड़ जाता है और खांसने के बाद सांस लेने में हुप की आवाज़ आती है, इसीलिए इसे हुपिंग कफ कहते हैं। यह बच्चों के लिए जानलेवा बीमारी हो सकती है यदि सही टाइम से टीका या दवा नहीं दिया गया। उपचार, इसका उपचार है एंटीबायोटिक्स। आप डॉक्टर की सलाह से ही एंटीबायोटिक्स को लें। रोकथाम के लिए आप टीडैप, ये जो टीका है ये गर्भवती स्त्री के लिए होता है और डीपीटी का टीका 40 दिन के बाद, जब जन्म ले लिया बच्चा तो 40 दिन के बाद डीपीटी का टीका लगवाते हैं। डीपीटी में डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनेस तीनों का टीका एक साथ लगता है। तीनों का बैक्टीरिया यूज करके टीका बनाया जाता है। तो इस टीका को 40 दिन बाद, जन्म से 40 दिन बाद बच्चों को दिया जाता है। डॉक्टर से संपर्क करके बच्चे को टीका अवश्य लगवाएं। बात करेंगे घरेलू देखभाल। घरेलू देखभाल कैसे कर सकते हैं हम? तो तरल पदार्थों का अधिक सेवन करें, जैसे कि काढ़ा का अधिक सेवन करें और यदि व्यक्ति खाना वाना नहीं खा पा रहा है उसे दाल वगैरह पिलाएं, काढ़ा पिलाएं और भाप लें। इन सभी चीज़ों का उपयोग करें। बस आज के लिए इतना ही। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइए।